हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल टेक एंड इन्वेस्टमेंट। आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है मेरे चैनल पे। आज हम इस वीडियो में अनबॉक्सिंग करने जा रहे हैं गेमिंग कीबोर्ड एंड माउस का, जो कि कॉम्बो सेट है। ये फ्रेंड्स, ये हमें मात्र 700 रुपीज़ का मिला। इसमें RGB लाइट भी है। इसका आज हम अनबॉक्सिंग करेंगे। अगर आप भी एक गेमिंग कीबोर्ड एंड माउस का तलाश कर रहे थे तो फ्रेंड्स, ये वीडियो आपके लिए ही है। तो वीडियो पूरा लास्ट तक देखिएगा। और अगर टेक एंड इन्वेस्टमेंट चैनल पर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करिए। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर जरूर करिएगा। तो फ्रेंड्स, चलिए चलते हैं, पहले इसका अनबॉक्सिंग करते हैं। फ्रेंड्स, कीबोर्ड काफ़ी पुराना हो गया था तो हमें लगा कि कुछ नया मंगा लिया जाए। ये यूरो गेम्स करके कीबोर्ड है। इसके साथ आपको ये माउस भी मिल जाता है। तो चलिए इसको साइड में रखते हैं। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले तो इस बॉक्स के बारे में बात करते हैं। यूरो गेम्स रेनबो बैकलाइट गेमिंग कीबोर्ड है। इसमें सस्पेंशन कैप है, रेनबो बैकलाइट है, USB इंटरफेरेंस है, मॉडल नंबर KN है, प्रोडक्ट कीबोर्ड है, ब्रांड RPM यूरो गेम्स। यहाँ फ्रेंड्स, इसमें और भी कुछ स्पेसिफिकेशन लिखा हुआ है। इंटीग्रेटेड मीडिया कंट्रोल की, विंडोज़ की इनेबल डिसेबल फंक्शन, हाई क्वालिटी बटन, 2 स्टेप स्टैंड, लेज़र की कैप्स, बैकलाइट, LED ऑन ऑफ फंक्शन, 104K स्टोक लाइफ 80 मिलियन टाइम। जी हाँ फ्रेंड्स, 80 मिलियन टाइम इसमें क्लेम कर रहा है। उसके बाद फ्रेंड्स, ये हमें माउस भी मिल जाता है मात्र 700 रुपीज़ में, कीबोर्ड और माउस RGB लाइट के साथ। यहाँ फ्रेंड्स, वायर्ड गेमिंग माउस एंड कीबोर्ड है। ये फीचर ब्रीथिंग LED, 7 कलर, वर्क ऑन मोर सरफेस, हाई क्वालिटी बटन, हाई प्रेसिशन, कॉम्पैक्ट एंड एर्गोनोमिक डिज़ाइन, डेडिकेटेड बटन फॉर DPI फॉरवर्ड एंड बैकवर्ड, USB है, टोटल नंबर ऑफ बटन 6 है, सेंसर ऑप्टिकल है और बटन लाइफ 30 लाख टाइम्स है। केबल लेंथ 1.8 मीटर है जो सफिशियंट है। पावर कंजप्शन DC 5 वोल्ट। यहाँ पे माउस 1 यूनिट दिया हुआ है। तो चलिए जल्दी से पहले कीबोर्ड का अनबॉक्सिंग करते हैं और इसको आपको थोड़ा सा क्लोजअप भी दिखाते हैं ताकि आप इसको फील कर पाएँ। तो चलिए फ्रेंड, जल्दी से बॉक्स को ओपन करते हैं और देखते हैं कि ये किस तरह का आया हुआ है। फ्रेंड्स, हमें ये प्राइस एज ए प्राइस पॉइंट काफ़ी अच्छा लगा, जैसा कि आप ये देख पा रहे हैं। बॉक्स को चलिए कुछ हटा देते हैं। फ्रेंड्स, जैसा कि आप ये देख पा रहे हैं, ये कीबोर्ड आपके सामने उपस्थित है। यहाँ पे RPM यूरो गेम का ब्रांडिंग है, जैसा कि आप यहाँ पे देख पा रहे हो। और की काफ़ी सारे हैं इसमें और काफ़ी सॉफ्ट है। इसका साउंड आप सुन सकते हैं। फ्रेंड, जैसा कि आप ये देख पा रहे हैं, RPM यूरो गेमिंग कीबोर्ड एंड माउस कॉम्बो कीबोर्ड विथ 7 कलर बैकलाइट सस्पेंशन कैप, बैकलाइट 104 की माउस अभी इसमें ओपन करना बाकी रह गया है। तो चलिए माउस भी ओपन कर लेते हैं। हाई रेजोल्यूशन सेंसर है। चलिए माउस भी ओपन कर लेते हैं जल्दी से। तो फ्रेंड, जैसा कि आप ये देख पा रहे हैं, ये माउस का क्वालिटी भी काफ़ी अच्छा है। 6 की है, बैकवर्ड फॉरवर्ड गेमिंग के लिए काफ़ी अच्छा है। एज ए प्राइस कंपैरिजन काफ़ी अच्छा हमें लगा। बाकी आप हमें बताइए कि आपको कैसा लग रहा है। मैकेनिकल फील है फ्रेंड, सस्पेंशन कैप है, सस्पेंशन की कैप डिज़ाइन है यू विथ साइलेंट क्लिक with fast and powerful rebound which give you a strong mechanical feel. High resolution sensor है,
मॉड्यूलर डिज़ाइन मेक द माउस फील लाइट, इजी एंड मोर कंफर्टेबल। जैसा कि आप ये देख पा रहे हैं, इसमें बैटरी का कोई झंझट नहीं, बस USB प्लग एंड प्ले करिए। तो चलिए अब इसको पावर दे के देखते हैं कि ये कैसा लगता है। थोड़ा सा क्लोजअप आपको दिखा देते हैं। सभी ज़रूरी की यहाँ पे दिया हुआ है, कुछ भी मिसिंग यहाँ पे नहीं है। केबल लेंथ थोड़ा सा और बेटर होता तो ज़्यादा अच्छा होता। चलिए अब पावर दे के देखते हैं। फ्रेंड, जैसा कि आप देख पा रहे हैं कि कीबोर्ड का हमने प्लग कर दिया, माउस भी हमने प्लग कर दिया। बाकी कलर आप देख सकते हैं। बाकी टच करने पे लग रहा है कि थोड़ा सा कम दाम का है, लेकिन वर्क करने में कोई प्रॉब्लम नहीं है। यहाँ पे आप देख सकते हैं फ्रेंड्स, आप सिंपल वर्क भी कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। यहाँ से आप लाइट ऑन ऑफ भी कर सकते हैं। बाकी लाइट अगर का कलर चेंज आप नहीं कर सकते, तो अभी लाइट हम ऑफ कर देते हैं, तब आपको थोड़ा सा दिखाते हैं। फ्रेंड्स, ये अभी आप देख पा रहे हैं ये कीबोर्ड है, यहाँ पे हमने लाइट ऑन कर दिया है। मॉडल में काफ़ी अच्छा लगा, खराबी नहीं है। एक लाइट जल रहा है, उसको भी ऑफ कर देते हैं। तो फ्रेंड्स, आप देख पा रहे हैं ये काफ़ी खूबसूरत लग रहा है, और इधर माउस में भी ब्लिंकिंग हो रहा है। तो फ्रेंड, जैसा कि आप ये देख पा रहे हैं, लेफ़्ट क्लिक, राइट क्लिक, स्क्रॉल दिया हुआ है, फॉरवर्ड, बैकवर्ड और DPI स्विच यहाँ पे दिया हुआ है। इस स्विच से आप जो है लाइट को ऑन ऑफ कर सकते हैं बहुत ही आसानी से। की काफ़ी सॉफ्ट है, कोई प्रॉब्लम नहीं है टाइपिंग करने में। यहाँ पे सभी फंक्शनल की आपको यहाँ पे देखने को मिल जाता है। ओके फ्रेंड्स, आई होप आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ टेक एन इन्वेस्टमेंट चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा, लाइक शेयर जरूर करिएगा। ओके फ्रेंड्स, नेक्स्ट वीडियो, तब तक के लिए बाय बाय।